है गाइस, कैसे हो आप सब? होप आप लोग अच्छे होगे। और लॉकडाउन लग रखा है कोरोना में, आप लोग कहीं निकलते नहीं हो, तो होप आप लोग जितने आदमी लोग जैसे कि ब्लॉग जो बनाते हो या सोशल एक्सपेरिमेंट या प्राइंग रिलेटेड करते हो, तो होप आप लोग अपनी गाइस और अपने फ्रेंड लोग का अच्छा से मास्क का ध्यान रखें, सैनिटाइजर हाथ में ले। तो मैंने अमेजोन से ये मंगाया है, ये ट्राईपॉड है, तो मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। तो देखता हूँ ये ट्राईपॉड में क्या निकलता है। अभी सुबह के 8 बज रहे हैं, तो मैंने ये मेरा 1 हफ्ते पे आया ये कोरियर। तो देखता हूँ ये फ़ोन वाली मेरे को ट्राईपॉड मिली है, और इसमें मेन्यू कार्ड भी दिख रहा है मेरे को वैसा। ओ भाई इसमें मेन्यू कार्ड बोले तो ये मेन्यू कार्ड है अमेज़न का। तो देखता हूँ उसको भी खोल के। तो गाइस बैटर लग रहा है, बैटरी है। वाह, हमारा ट्राईपॉड। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब गाइस, थैंक यू सो मच गाइस। वीडियो को फाड़ के शेयर करना, और जो मेरी वीडियो अनबॉक्सिंग की देखना चाहते हो तो मेरे यूट्यूब चैनल किशन रॉक सोशल एक्सपेरिमेंट को जाके चैनल एंड सब्सक्राइब शेयर एंड लाइक फाड़ के शेयर, और मैं अनबॉक्सिंग वीडियो लाता रहूँगा। तो थैंक यू सो मच गाइस। अगर आप लोग को भी मंगाना है अमेजोन से, तो आप लोग अमेजोन से ये बाय कर सकते हो। आपको प्राइस अमेजोन पे मिलेगा 750 रुपया में। तो गाइस अमेजोन से बाय करो। थैंक यू सो मच गाइस। वीडियो एक लाइक